अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हो आप सब। उम्मीद है आप सब भाई खैर खरीद से होंगे। आप देख रहे हैं 5 स्टार ऑटो इलेक्ट्रिशियन। ये जो गाड़ी है शिवरलेट है, 2017 मॉडल है। ये गाड़ी को जैसे ही मैं स्टार्ट करता हूँ, स्टार्ट करने के बाद क्या होता है जी, इसके अंदर बैटरी वाली जो लाइट है वो ऑन हो जाती है। ये देखें गाड़ी स्टार्ट हो गई है। अब कुछ टाइम के बाद मतलब 5 से 10 सेकंड के बाद ये बैटरी की लाइट ऑन हो जाएगी। ऑन होने के बाद इसका जो जनरेटर है वो काम करना छोड़ जाएगा। ये देखें अभी गाड़ी स्टार्ट है, ये लाइट आ गई जनरेटर की, बैटरी की लाइट यहाँ पे ऑन हो गई है। बाहर से जनरेटर भी अब इसका काम करना छोड़ गया। तो बैटरी कस्टमर कह रहा है मैंने 2 दफ़ा रिप्लेस करवाई है लेकिन मसला सेम है। अच्छा जी, बाहर वाली साइड पे मैं आ गया हूँ। ये देखें एक साइड नेगेटिव और एक साइड पॉजिटिव। मल्टीमीटर को लगाया हुआ है। ये देखें कभी 12 पे जा रहा है, कभी 11 पे आ रहा है, कभी 13 पे जा रही है इसकी रेटिंग। मतलब ये रॉन्ग है, ये जनरेटर इसका काम नहीं कर रहा। अच्छा, जनरेटर चेंज करने से पहले ये देखें जी, इसका ग्रिप मैंने उतार दिया है। ये चीज़ आप समझ लेंगे, आपके लिए कोई भी काम करना मुश्किल नहीं हो। ये 2 वायर वाला जनरेटर है। ऑलमोस्ट जितनी भी अमेरिकन कार है उनके अंदर ये 2 वायर आएंगे। 2 वायर कहाँ पे जा रही हैं, सबसे पहले आप वायरिंग का कलर देखें। इसमें एक ग्रे कलर की वायर है जो 2 नंबर पिन है, जो ब्राउन नंबर वायर है वो हमारी 1 नंबर पिन है। दोनों वायर हमारी ECM में जा रही हैं। ब्राउन वायर 53 नंबर पिन पे जा रही है ECM की, और जो ग्रे वायर है वो 55 नंबर पिन पे जा रही है। अच्छा, इसको चेक कर किस तरह करना है। जनरेटर चेंज करने से पहले आपने एक वायर को लाजम चेक करना है, जो ब्राउन वायर है, जो हमारी ECM के 53 नंबर पिन से यहाँ पे हमारे 3.50 से लेके 4.50 तक इसके वोल्टेज फ्लक्चुएशन करने चाहिए। ये देखें जी, ये इसका ECM लगा हुआ है। फर्स्ट वाला कनेक्टर है, इसके अंदर 53 और 55 नंबर पिन दोनों वायर से निकल के ये जनरेटर की दोनों पिनों पे जा रही हैं। अच्छा, अब मैं आपको जनरेटर चेंज करने से पहले गाड़ी को स्टार्ट कर लेना है। ग्रिप निकाल दिया। ये देखें इसके अंदर मैंने पिन लगाई हुई है जिसको हम सुई बोलते हैं। गाड़ी स्टार्ट पे जो ब्राउन वायर है इसके अंदर आपने देखना है कितने वोल्टेज शो कर रहा है। ये देखें जी, 4.50, 4.80, 5 पॉइंट तक इसको यहाँ पे रेटिंग शो करवानी चाहिए। अगर ये इस तरह करवा रहा है तो समझ जाएंगे आपका ECM बिल्कुल ठीक है, और ECM से जो वायर आ रही है वो भी बिल्कुल ठीक है। आप जनरेटर को फटाफट ओपन कर लेते हैं, इसको चेंज करना पड़ेगा। बस एक ही वायर को हमने कन्फर्म करना था, वो वायर हमारी बिल्कुल ठीक है। तो अक्सर भाई क्या करते हैं जी, उसमें देखते हैं 12 वोल्ट नहीं आ रही तो उसको डायरेक्ट 12 वोल्ट दे देते हैं। फिर इससे क्या होता है जी, ECM भी ख़राब हो जाता है और भी मसले मसाइल आ जाते हैं। तो इसको हम तब्दील करते हैं। ये पुराना वाला है, इसके अंदर हम नया लगाते हैं। नया लगाने के बाद मैं आपको इसकी रेटिंग जो है वो चेक करवाता हूँ। यहाँ पे इसकी लोकेशन होती है। ये हमारे पास देखें जी, ये ब्रांड न्यू है। इसको हम फिक्स करते हैं। फिक्स करने के बाद देखते हैं। नहीं दोस्तों, बाहर से हमने फ़िक्स कर दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हमारा जो मसला है वो क्लियर हो गया। 100% क्लियर है। कोई इतना मुश्किल काम नहीं है इसमें। सिर्फ एक ही वायर को आपने ट्रेस करना है जो ECM से आ रही है, और दूसरी वायर फीडबैक देती है जनरेटर का। तो जो जनरेटर की लाइट अंदर चलती है वो कैन सिस्टम से चलती है। वो आप ग्रिप भी उतार देंगे, वो आपकी लाइट ECM ऑन कर देगा। देखिए मैं रेस दे रहा हूँ। अब इसकी जो बैटरी वाली लाइट पहले मीटर में आ रही थी वो अब नहीं आएगी। गाड़ी आपके सामने स्टार्ट है काफ़ी टाइम से। बाहर चलते हैं और मैं आपको मल्टीमीटर में इसकी रेटिंग चेक करवाता हूँ। लें जी, अल्हम्दुलिल्लाह 14.50, 14 तक 14 तक इसकी रेटिंग शो कर रहा है। कुछ लोग इसकी रेटिंग ओवर चार्जिंग समझते हैं, ये बिल्कुल नॉर्मल है। तो दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आई है वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।